नमस्कार, मैं डॉक्टर प्रभुदयाल गोगिया, आयुर्वेदाचार्य, रिटायर्ड चीफ मेडिकल ऑफिसर, एसडीएमसी दिल्ली। मैं आज आप लोगों से आज के समय में जो बीमारी, जिस तरह का रोगों का वो चल रहा है, उसके बारे में थोड़ी सी आपसे बात करना चाहूँगा। आज के समय में पिछले 3 साल से 2020 से कोरोना का एक विकट काल जो है चला, इसमें लोगों ने बहुत कुछ सहा और हमारी आयुर्वेद के एलोपैथिक सब तरह से लोगों का सहयोग रहा। आज भी मौसम बदल रहा है, अभी पिछले 4 दिनों से मौसम में बहुत तब्दीली आ रही है, तो उसमें लोगों को खांसी, जुकाम, इन्फ्लुएंजा, लोगों ने इसको H3 जो है उसका नाम दिया है, लेकिन हम आयुर्वेद में इसको मौसम बदलाव की वजह से इन्फ्लुएंजा सैलिस्टिक ज्वर जो है नाम देते हैं, जिसमें बुखार भी आता है, छींकें भी आती हैं, खांसी भी होती है। तो बुखार तो 3 दिन में 4 दिन में ठीक हो जाता है, लेकिन खांसी जो हो रही है इसके लिए 5-7 दिन लगते हैं। उसके लिए हमको क्या करना है, आप लोगों को खट्टी और ठंडी चीजें नहीं खानी। सबसे बड़ा जो परहेज है वो ठंडी चीजों का है। खाने के बाद थोड़ा परहेज रखें ठंडी चीजों का, चावल, दही, छाछ का जो है परहेज रखें। और इसको ठीक करने के लिए ज्यादा दवाइयों की जरूरत नहीं है। हम लोग एंटीबायोटिक की तरफ ज्यादा भागते हैं। एंटीबायोटिक का ज्यादा इन्फ्लुएंजा में रोल नहीं होता है। आप शुरू से अगर आप जानते हैं, आपके घर में, परिवार में आपके बुजुर्ग भी कहा करते थे जब बुखार हो, जुकाम हो तो ज्यादा दवाई की जरूरत नहीं होती, 3 दिन में अपना आप ठीक हो जाता है। आज भी यही स्थिति है कि 3-4 दिन में ये ठीक हो जाता है। खान पान को अपने ठीक रखें। महर्षि चरक ने कहा है, रित भुक, हित भुक, मित भुक, कि समय के अनुसार खाना खाएं जो हमारे लिए फलदायक है, स्वास्थ्यकर है, वो खाना खाएं और कम खाएं। और रित भुक का मतलब ये है कि हम अपने अच्छे से खाने को, जो ऋतु के अनुसार, ऋतुचर्या के अनुसार जो खाने में हमें मिलता है वो हम खाएं तो हम स्वस्थ रहेंगे। हमारे यहाँ निरोग, आयुर्वेद में सबसे बड़ा जो कहा है कथन कि निरोग कैसे रहे आदमी, निरोग के बारे में कहा है, रोग के बारे में हमने नहीं कहा है। हम निरोग की बात करते हैं, हम निरोग कैसे रहेंगे, स्वस्थ कैसे रहेंगे, तो उसके लिए रित भुक, हित भुक, मित भुक की बात आई है। और गीता में भगवान श्री कृष्ण ने 15वें अध्याय के 14वें श्लोक में भी कहा है, अहम वैष्णव नारो भूत्वा प्राणी नाम देह आश्रिता, कि मैं मनुष्य के अंदर जठराग्नि के रूप में मैं उस अन्न को पचाता हूं जो आप खाते हैं। 4 तरह के अन्न हैं जिनको मैं पचाता हूं, और इसको हमने जठराग्नि का भी नाम दिया है। तो उस मेरा कहने का छोटा सा संक्षेप में यही है कि आप वक्त के अनुसार, ऋतु के अनुसार जो दिनचर्या है उसको अपनाएं तो आप निरोग रहेंगे। और अगर ये दिक्कत आ गई है, आपको जुकाम हो गया है, इन्फ्लुएंजा हो गया है, उसके लिए ज्यादा घबराएं नहीं। आम आयुर्वेद की जो चीजें हमने कोरोना काल में यूज करी, प्रयोग में लाई, उनको अब भी ला सकते हैं। जैसे खांसी है, तालिसादी चूर्ण 3 ग्राम, लक्ष्मी विलास रस 100 मिलीग्राम, गिलोय भट्टी 100 मिलीग्राम मिला के इसका चूर्ण बनाएं, शहद के साथ लें। सांस फूलता है तो श्वास कुठार रस, तुलसी का काढ़ा, ये चीजें लेंगे तो आप ठीक होंगे। सबसे हमारी छोटी छोटी चीजों के लिए हमारी रसोई में सब कुछ है। हम पूरा इलाज अपनी रसोई से कर सकते हैं। ये हमारी पुरानी परिचर्चा है, परिचर्या है जो हम कर सकते हैं। बाकी एंटीबायोटिक का अपना रोल है, ठीक है, खाना चाहिए, उसके लिए मैं मना नहीं करता हूं, लेकिन ज्यादा
श्लेष्मा में आज के टाइम में इन बीमारियों में उसका कोई ज्यादा रोल नहीं है।